आर ज्वाइंट हेयर या यू इनेबल द स्क्रीन शेयर या सो नमस्कार वेलकम यू ऑल अगेन इन दिस सेशन ऑफ वर्चुअल लैब एंड एज मिस गुलशन सेड दैट देयर आर पार्टिसिपेंट फ्रॉम डिफरेंट स्टेट बिहार मध्य प्रदेश महाराष्ट्र झारखंड सो सम टाइम आई कैन बी इन डिफरेंट स्पीकिंग इन बोथ द लैंग्वेज हिंदी एंड इंग्लिश इफ यू आर कंफर्टेबल इन हिंदी और इंग्लिश एनी वन लैंग्वेज दैट यू कैन मेंशन अदरवाइज आई विल यूज बोथ द लैंग्वेज सो आई वेलकम यू अगेन ऑल द पार्टिसिपेंट सो बिफोर स्टार्टिंग विद द सेशन जस्ट आई वॉन्ट टू फर्स्ट शेयर माई स्क्रीन आई विल share my screen again. So this is a virtual lab session. So before starting with the session, I want to do a little exercise for all of you. Just think what is a virtual lab. Just a minute, I will share my screen first. I hope it is visible. Light is visible. So me, myself, Suman Ninoria, Project Manager, ETU CDAC Mumbai. My colleague Priyanka Mode, Module Lead CDAC Mumbai, is here for this session. We are working in Education Technology Unit in CDAC Mumbai, where we are working in the different aspect of education technology. So today we are going to talk about virtual lab. This is the one aspect we are working on. And apart from that, we are also working in different assessment related areas with CBSE and other organization. So before, as I said, before starting with the session, I would like just to think you that what is a virtual lab? Or to heard this word virtual lab, what are the different word click in your mind? So there is a link mentioned in the chat box. So you just click on this link and enter any, you can enter any 3 to 4 word in this link. So we have 5 minutes for this link, for this exercise. You just have to click on this link and need to enter 3 words. तो आप इस लिंक को हमने चैट में डाला है, आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे, आइदर आप मोबाइल से ज्वाइन है या फिर लैपटॉप से ज्वाइन है, जब आप क्लिक करेंगे तो एक यूआरएल आएगा, देयर यू हैव टू एंटर 3 वर्ड्स रिलेटेड टू वर्चुअल लैब. जो भी आपके दिमाग में करंटली आ रहा है रिलेटेड टू वर्चुअल लैब दैट यू कैन एंटर देयर. सो फॉर 5 मिनट्स वी आर गिविंग यू टाइम. आई होप ऑल ऑफ यू हैव स्टार्टेड दिस. लिंक आपको मिला होगा चैट बॉक्स में. सभी को लिंक मिला होगा चैट बॉक्स में एक. प्लीज मैक्सिमम पार्टिसिपेंट ट्राई टू एंटर वॉट एवर वर्ड्स कम्स इन योर माइंड. या लिंक यू नीड अगेन. Just 5 minutes. Yeah, we are sending the link again.
Just send. Yeah, just one Ma'am, only question is one there. question is there, ma'am. Yeah, only one question is there. Just submit three words related to that one question. एक ही क्वेश्चन है, जो भी आपके माइंड में आ रहा है उस क्वेश्चन स्क्रीन इज यू नीड टू एंटर ओनली थ्री वर्ड्स रिलेटेड टू वर्चुअल आर. Done. Very good. I will just show you whatever responses I am getting. I will share with you. So you are able to see this? Yeah, you can see. These many words are reflecting here. Those words are entered by all of you. आप सभी ने जो वर्ड्स डाले हैं रिलेटेड टू वर्चुअल लैब, दैट यू कैन सी हेयर. वेरी गुड. यस, रिमोट एक्सेस, सिमुलेशन, मैक्सिमम यू कैन सी इंटरेक्टिव एंड सिमुलेशन. ये दो वर्ड्स आपको बड़े दिख रहे हैं, इसका मतलब है कि मैक्सिमम लोगों ने सिमुलेशन एंड इंटरेक्टिव वर्ड एंटर किया है. तो मैक्सिमम पार्टिसिपेंट्स एंटर्ड सिमुलेशन एंड इंटरेक्टिव वर्ड, दैट्स व्हाई इट इज इन बिग साइज. एक्सपेरिमेंट, इजी टू यूज, लैब सेटिंग, या वेरी गुड. So most of that points that are mentioned here, we are going to cover in this presentation. So I am stopping it. Yeah, I am stopping it, and we will now start with the session. So as you see, virtual labs, related to virtual labs, most of you have entered simulation, interactive activity, online learning, easy to access. All these terminologies are used by you. That is a very good thing because we are going to talk about this in this presentation. Yeah, so moving forward, what is a virtual lab? We will discuss what is a virtual lab. So today's agenda is we will discuss what is a virtual lab, then need for virtual lab, ecosystem required for the virtual lab, and OLABs as an example of virtual lab. Then we will demonstrate what is there in OLABs and how you can develop a lab and how you can adopt this in daily to daily teaching exercises. So first, what is a laboratory and how it is useful in education? So as you all of you has already entered the importance of lab, so terminology related to the importance of lab in the world cloud also. So we will just revise it. So we all know that laboratory is very important device in the learning process because it give us hands-on experience of whatever we learned. So whatever we learned from the textbooks that we are trying out in the laboratory, and we are just connecting the theory with the real life example. So this is a physical lab where you are doing the experiment that is you have learned in your textbook. And here mainly we have seen that all the lab, mostly the labs are related to the science that we are doing in the physical lab. So in physical lab, mostly the experiment are related to science. We are not doing any experiment related to mathematics and other subject in physical lab.
So that is one part. And for better internalization of the content, like for active learning, in laboratory for active learning, we know that if we tell something to someone, we can forget it. If we will show something to a learner or maybe someone, they may remember it for some time. But if we will involve someone in activity, in any activity, that means they are involved in it, they are doing something in it, and they will remember for a long time. So basically, it is called active learning, where your learner is engaged in the activity. So these are the component of the laboratory and importance of laboratory in education. We have pointed out few, but there are many more. But that disadvantage, or we can say the cost of physical lab is in various aspects, it is higher. Jaise ki you can say that in physical lab, we need for any experiment, we need the equipment for that experiment. So it is not possible for schools to purchase equipment for all the experiment. They can purchase few equipment, they can conduct few lab in the physical lab. Also, because of the cost, material is high, we also not able to give the sufficient time to each and every experiment. We are usually in schools, what we are doing, we are taking a group of student and we are performing only one activity. Or maybe in some school, we can allow a group of student to perform one activity. But for individual student, all the experiment and maximum laboratory is not possible. Also, there is a constraint of physical lab that all the experiment cannot be doable in the physical lab. Like for example, if we can see the pendulum, example of pendulum. So we cannot show how pendulum is moving in different gravity. We can only show with the gravity of Earth. And also there are some dangerous chemical reactions that we will restrict in our physical lab. Also in biology, you can see there are some reactions. Those reactions are taking some long time. So student need to wait for that much time to have that much time for that reaction. Or kuch reactions aise hoti hai ki jo bahut jaldi ho jati hai, in some nanoseconds. So you cannot observe ke what reaction happened there. So there are some limitation of physical lab, but we are not saying that physical lab is not important, because physical lab is very much important, but we are providing an add-on on the physical lab, that is a virtual lab. So what is a virtual lab? Virtual lab, or we can say a remote lab to rescue from the physical lab. So apart from the physical lab, we all know ki physical lab mein jana bahut important hai, because jab tak hum physical lab mein nahi jayenge, we cannot feel the experiment. We cannot do the mistake that to be done in the physical lab environment. So that is a important part of the physical lab. But anyway, we need to develop, because of resource content, we need to provide additional resources, and that is a virtual lab. In virtual lab, it is also recommended in NEP 2020-20. For maximum topic, we have to provide the simulation or virtual lab that can be performed by using a computer. And here we need to also consider the different aspects of the lab that we will discuss in the session. And also there is a one another aspect of this physical lab, that we can say we can remotely handle the lab. Maybe that will be the future, where we can remotely handle the lab, and we can from our home we can do the activity in the physical lab. So that is another era. So here we will come again to the virtual lab. What are the important factors of the virtual lab? Like simulation, we all know simulation is the core part of the virtual lab, where we can mimic the physical lab. Mimic the physical lab, exactly physical lab jaisa environment hum virtual lab mein bana sakte hain, using the images, diagram, animations. So all these component can be together is a simulation. So where the advantage of this is, it can be used anywhere, anytime. At home also student can access, and from a remote location also during the vacation, they can use this virtual labs, because there is a no distance constraint here.
Maybe the development cost can be high because simulation development will be high if we will develop high-end simulation. And in the simulation, we are attempt to mimic the reality. That is basically a powerful instrument where we are mimicry. We are providing the actual environment as the physical lab. But actually, we are not providing the reality, but we are providing a facility where they can see the reality in the virtual environment. Here we can provide some affordance that is difficult in the physical lab, like boundaries can be we are sometime we are ignoring the boundaries like spring. Spring का एक example है हुक्स लॉ, where we need to maintain some we need to add some weight in the spring and we need to see the displacement in the spring and we need to measure the displacement. तो जो भी डिस्प्लेसमेंट सिमुलेशन एनवायरनमेंट में हम दिखाएंगे दैट विल बी द एग्जैक्ट, मतलब जो एक फिक्स अमाउंट होगा वही हो सकता है. वी कैन नॉट प्रोवाइड मेनी वेरिएशन देयर, बट हम फिजिकल लैब में करेंगे तो फिजिकल लैब के एनवायरनमेंट में ड्यू टू सम एनवायरनमेंट इशू हर बार थोड़ा थोड़ा बिल्कुल माइनर सा आपका जो कैलकुलेशन है वो डिफर करेगा, मीन्स जो रीडिंग है दैट कैन बी डिफर्ड. एंड ऑल्सो वी कैन मैनुपुलेट द टाइम स्केल इन द सिमुलेशन इन्वायरमेंट, जो भी स्लो रिएक्शन है उसको थोड़ा हम टाइम अपना जो क्लॉक एडजस्ट करेंगे वो थोड़ा सा डिले करेंगे, और जो स्लो फास्ट रिएक्शन है सॉरी जो स्लो रिएक्शन है उसमें फास्ट करेंगे और जो फास्ट रिएक्शन है उसमें स्लो करेंगे. तो जो टाइम है वो हम मैनुपुलेट कर सकते हैं बिकॉज सिमुलेशन कर रहे हैं, एग्जैक्टली नॉट द फिजिकल लैब. इट इज नॉट द फिजिकल लैब, सो वी आर मिमिक की प्रोवाइड द मिमिक ऑफ द फिजिकल लैब, सो वी कैन मैनुपुलेट द टाइम स्केल. एंड ऑल्सो वी कैन सी हाउ द वैल्यूज आर कैन बी मेजर्ड इन द मून, और वी कैन से विद द ग्रेविटी ऑफ मून विद द ग्रेविटी ऑफ जुपिटर. लाइक इफ वी विल सी लाइक आई हैव मेंशन द पेंडुलम एग्जाम्पल, सो इन द पेंडुलम एग्जाम्पल इन द सिमुलेशन वी कैन सी हाउ इट विल मूव इन द मून ग्रेविटी और इन द जुपिटर ग्रेविटी. सो वी आर सेइंग दैट दिस वर्चुअल लैब कैन बी यूज एज ए एम्पलीफायर और अ सप्लीमेंट टूल, बट इट कैन नॉट बी रिप्लेसमेंट फॉर द फिजिकल लैब. सो समटाइम्स द टीचर इज ऑल्सो हैविंग एप्रीहेंशंस दैट वी आर यूजिंग वाई वी आर यूजिंग द वर्चुअल लैब, फिजिकल लैब इज इम्पॉर्टेंट. सो वी आर ऑल्सो सेइंग फिजिकल लैब इज इम्पॉर्टेंट, बट एनी वे ड्यू टू सम कंस्ट्रेंट वी हैव टू प्रोवाइड द एडिशनल रिसोर्सेज. So, as we said that in the virtual lab, we are providing the environment same as the physical lab, but only simulator is not sufficient as we are providing a computer environment where they are doing the experiment. So, we need to provide the appropriate guidance to them because students are doing it alone. वहाँ पे कोई टीचर नहीं है गाइड करने के लिए, और कभी कई बार ऐसा होगा कि स्टूडेंट अकेला वो लैब देख रहा है, तो वी नीड टू प्रोवाइड सफिशियंट गाइडेंस टू देम. सो हेयर वी नीड टू बिल्ड अ कंप्लीट इकोसिस्टम, लाइक वॉट एवर थियरी इज रिलेटेड टू दैट लैब दैट शुड बी देयर इन द वर्चुअल लैब, एंड हाउ वॉट आर द प्रोसेस इन्वॉल्व, वॉट आर द एप्लीकेशन ऑफ दैट प्रोसेस दैट शुड बी ऑल्सो मेंशन देयर. लाइक वी नीड टू प्रोवाइड अ प्रॉपर प्रोसीजर टू परफॉर्म द एक्टिविटी इन द सिमुलेशन इन्वायरमेंट एंड ऑल्सो इन द फिजिकल लैब. एंड वी ऑल्सो इफ पॉसिबल वी ऑल्सो नीड टू प्रोवाइड एडिशनल थिंग्स लाइक प्लॉटिंग द ग्राफ, मेजरिंग द कैलकुलेशन और ऑब्जर्व द रिकॉर्डिंग ऑफ द एक्सपेरिमेंट. लाइक इफ वी आर डूइंग द ओम्स लॉ, सो इन ओम्स लॉ वी नीड टू रिकॉर्ड द वैल्यूज ऑफ करंट एंड वोल्ट मीटर एंड वी नीड टू ड्रॉ ए ग्राफ. सो दैट कैन बी फैसिलिटी कैन बी प्रोवाइडेड इन द वर्चुअल लैब. आफ्टर डूइंग द एक्सपेरिमेंट वी कैन प्रोवाइड एडिशनल थिंग्स लाइक दे कैन असिस्ट देम सेल्फ कि वेदर दे हैव डन दैट एक्सपेरिमेंट प्रॉपरली और नॉट. वी कैन प्रोवाइड द एडिशनल रिसोर्सेज ऑल्सो. सो दिस इज अ कंप्लीट इको सिस्टम we are suggesting for the virtual lab and also this core component in the simulator. So I have said that virtual lab is important. Now what virtual lab currently available? There are few example that are Government of India initiatives. Maybe all of you may must be aware about the virtual lab initiative by IITs. That is also funded by Ministry of Education. So there they have simulation based lab for various disciplines of science and engineering.
So basically, that virtual lab by IITs is for engineering and other science discipline. And we have online labs, that is again a virtual lab example that is available on Diksha platform, diksha.gov.in, virtuallabs.html, and also you can access on www.olabs.edu.in. So this is online version. Offline also, OLAPS is available. If you want to, without internet connection, you want to access the lab, perform the simulation, you can use this window installer. It is available on request. The installer is simply an exe file you can install on your computer machine. We also have mobile app, one version of a mobile app. It is hosted on Mobile Seva App Store. This Mobile Seva App Store is also by Ministry of Information Technology and IT. So what we have in online, because virtual lab is for engineering, so we will discuss, because it is related to school education, so we will discuss little bit about the virtual lab, what we have considered in online labs with respect to the virtual lab. So currently we have 12 labs available on Diksha, hosted on Diksha virtual labs, and more are being added in process. We, as a CDAC Mumbai, we are developing those labs, and Diksha team is integrating that lab after the review of that lab. So we have science from class 6 to 8, physics class 9 to 12, chemistry 9 to 12, biology 9 to 12, math 6 to 12, languages also English, Hindi and Sanskrit. We are developing in different, we are developing lab for the languages also, and also lab for the social science. So lab for the social science also for class 6 to class 10. So you can see here, we have formal subjects also, and we have non-traditional subjects also like mathematics, language and social science. Because these, for these lab, there is no traditional lab in the physical lab. But we are providing it, we are taking advantage of technology, and we are providing this virtual lab environment where the student can practice language, social science, and also can perform the mathematical activities that they are doing in the classrooms. So you can see this screenshot, these many subjects are there, and also all these labs. So maximum the labs are available in different languages, Marathi, Hindi, Malayalam, English. We are also open for the translation in other Indian languages for the online labs. So the features, the in online labs, we have provided a complete ecosystem. So whatever we have discussed initially, that we should provide the theory, we should provide the procedure, we should provide the help, we should provide the self-assessment, so that a complete ecosystem is available in OLAPS, I will show you. And we have maintained the consistency across all the tabs so that student will not get lost, because we are dealing with different subjects. Are you understanding? We are dealing with different subjects, but we have to maintain the terminologies same across the system for the ecosystem. So we are trying to maintain that, and we are completely compliance with the NCERT curriculum. We are taking all the content from NCERT manuals, and also for other subject also where manuals are not there, we are referring the textbook from the NCERT only. And after that, our content are approved and reviewed by the CBSE school teachers and also by NCERT. We have provided high degree of interactive. We are trying to provide or maintain this in all the labs where the student can interact with the system. And also we are providing the multiple affordances based on the lab. For example, in mathematics, we need the scale and we need the protractor. So that we have provided. In physics, we need to complete a circuit. So we need to provide it the component of the circuit. So that we have provided whatever variation required in the circuit, that also we have provided. So this, depending upon the lab, different affordance also we have provided in the online labs. So this is one diagram. So here you can see in this diagram, this is one example for Ohm's law and resistance.
In Ohm's law and resistance, you can see there is a one tap theory. So here the student can read the theory. There is a procedure. So student, these are the tabs. So student, when click on procedure, they can see whatever steps are required to perform this lab in the physical lab as well as in the simulation environment. After that, animation. So they can also see in animated way how this experiment can be done. Then the simulator. So this picture is of simulator. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि देर इज अ ड्रॉप डाउन मेन्यू सिल्वर. जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा सिल्वर, गोल्ड और डिफरेंट मेटल्स. तो जो भी मेटल आपको सिलेक्ट करना है ओम्स लॉ के रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए, वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं. सिमिलरली लेंथ ऑफ द वायर, यू कैन चेंज द लेंथ ऑफ द वायर, यू कैन चेंज द डायमीटर ऑफ वायर. तो आप देख सकते हैं दीज आर द वेरियंट्स, दीज आर द वेरियंट वी कैन डू इन द लैब इन द सिमुलेशन एनवायरमेंट. जब आप फिजिकल लैब में इस एक्सपेरिमेंट को करेंगे तो मे बी आपके पास एक पीस ऑफ वायर होगा, मैक्सिमम टू पीस ऑफ वायर होगा और मैक्सिमम फाइव पीस ऑफ वायर होगा. बट विथ ऑल द टाइप ऑफ मेटल, ऑल द टाइप ऑफ वेरिएशन, इट इज नॉट पॉसिबल इन द फिजिकल लैब. तो इन दिस ओ लैब्स वी नीड टू कनेक्ट दिस सर्किट एंड ऑल्सो यू कैन सी द सर्किट, देर इज अ पिक्चर ऑफ ऑल द इंस्ट्रूमेंट. तो जो भी हम फिजिकल लैब में यूज करते हैं वेरी मच, इट इज वेरी मच सिमिलर टू दैट. And also here in after this picture you can see there is a table where you need to calculate the current, you need to observe and record the value of current, value of voltage and accordingly resistance can got calculated. और अगर आपको इसके बाद ग्राफ भी जनरेट करना है तो आफ्टर दिस इन सिमुलेशन ऑल्सो इट इज देर इज अ स्मॉल बटन, वेन एवर यू क्लिक ऑन दैट बटन यू कैन सी द ग्राफ. So as I said, we have provided the lab-specific affordance. So in each lab, a set of affordance is provided based on the requirement. Like we have seen in the Ohm's law, you can change the material, you can try a variation in the length, the diameter, in languages, English, Hindi, Sanskrit. So English, Hindi, Sanskrit, maybe anyone of you can think, what are the approach can be used for in the virtual lab? बिकॉज यहाँ पर हमारे पास इंस्ट्रूमेंट नहीं है, कोई एक्सपेरिमेंट करने को नहीं है, कोई ऑब्जर्वेशन नहीं है. सो हेयर वी हैव ट्राइड विद द नंबर ऑफ, बिकॉज इन लैंग्वेज द लैंग्वेज लर्निंग इज बेसिकली मोर एंड वी विल लर्न मोर एंड मोर वेन एवर वी विल प्रैक्टिस मोर. सो नंबर ऑफ सेंटेंसेज एंड वर्ड्स कैन बी प्रोवाइडेड फॉर प्रैक्टिस. सो वी हैव प्रोवाइडेड लॉट ऑफ सेंटेंसेज बेस्ड ऑन द सेंटेंस एक्टिविटी. And suppose it is a word level activity like noun, संज्ञा, विशेषण, तो वहां पर हमने शब्दों को यूज किया है और हमने बहुत सारे शब्द प्रोवाइड करने की कोशिश की है सो दैट दे कैन बाय ट्राई एंड प्रैक्टिस दे कैन लर्न द मोर. और जहां पर भी मिस्टेक्स हैं, सो बेसिकली दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर, वेन एवर दे आर डूइंग द मिस्टेक वी विल बी आर प्रोवाइडिंग दैट दैट यू हैव डन द एरर. So we have not stopped till that you have done the mistake. We are also providing the remedial action so that they will think what mistake they have done and what are the remedial action, and accordingly they will do the correction. And similarly in social science. So after session we will discuss what kind of labs do you expect in social science. But according to our understanding, we have done some labs where we are using map, drag and drop. Like suppose there is a one activity related to state, or we can say we have to identify the capital of state. So we can ask a student to just drag and drop that particular capital name to the particular state. So this is one example. This kind of activity we can do in social science. So we are doing that. We will show one example here. So according to lab, like in mathematics, so in mathematics we need protractor, scale, scissor to do the activity. So that also affordance, that kind of affordance we have provided in mathematics. And as I said, feedback. So this is one just idea of feedback we are providing in different lab. So this is one example of English lab. So in English, this is a sentence level activity where we are providing feedback that your main verb is correct and helping verb is incorrect. So what kind of remedy they can take. And this is one example for the Sanskrit lab.
सो संस्कृत लैब में अगर वो भी सर्वनाम या संज्ञा का जो भी शब्द रूप अगर सीख रहे हैं तो शब्द रूप में वो भी कोई मिस्टेक करते हैं तो यहाँ पर उनको फीडबैक मिलेगा, यह स्थान मध्यम पुरुष में बहुवचन शब्द का है, कृपया सही शब्द चुने। और ये एक और फीडबैक है, ये फीडबैक है हमने लिया है हिंदी लैब से, जहाँ पर ये है हमारा संज्ञा का, संज्ञा के प्रकार। तो जहाँ हम संज्ञा के प्रकार की जो एक्टिविटी है वहां पर हमने दिया है गलत जवाब, विद्यालय शब्द, विद्यालय चुना हुआ शब्द है, विद्यालय शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है। तो वहां पर हमने व्यक्तिवाचक संज्ञा की उसको डेफिनेशन भी दी है। अभी वो जब गलती कर रहा है, सपोज विद्यालय व्यक्तिवाचक नहीं है लेकिन उसने सिलेक्ट किया है, तो वो उसे पता चलेगा कि व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है और वो फिर से सोचेगा और फिर से दोबारा से रीअटेम्प्ट करेगा। तो इस टाइप के फीडबैक और रेमेडियल एक्शंस वी आर ट्राइंग टू प्रोवाइड इन मोस्ट ऑफ द लैब सो दैट स्टूडेंट विल ऑल्सो लर्न। सो नाउ वी विल सी डेमो, क्विक डेमो ऑफ डिफरेंट लैब्स अवेलेबल इन ओ लैब्स एंड देन वी विल मूव फॉरवर्ड। सो आई विल शेयर इट अगेन, तब तक आप लोग बता सकते हैं मतलब देर इज एनी इशू इन माई प्रेजेंटेशन और यू वॉन्ट टू चेंज द लैंग्वेज और एनीथिंग एल्स। हिंदी में चाहते थे मैडम, लेकिन क्या हमने काफी बार लिखा, आपने पढ़ा नहीं। सर, सर बोलेंगे आप दोबारा? हाँ, हिंदी में अधिक उपयोग होता तो ज्यादा अच्छा होता। हम लोगों अच्छा ने अच्छा चैट बॉक्स में लिखा भी था बार बार। मैम एक चीज बताएं कि हम लोग जो वर्चुअल लैब के लिए कंटेंट अपने स्कूल लेवल पे बनाएं उसके लिए हमें क्या करने होंगे, कौन से टूल्स इस्तेमाल करने होंगे? डिस्कनेक्ट हुआ, मैं दोबारा से स्क्रीन शेयर करती हूँ। मैम एक सवाल पूछा है अभी हाँ अजय सर ने, हाँ एंड हमारा भी वही सवाल है कि बोलिए सर। वर्चुअल लैब के लिए कंटेंट अगर हम अपने विद्यालय में बनाएं या अपने पास खुद से बनाना चाहें हाँ तो कौन कौन सा एप्लीकेशन हम लोगों को यूज करना होगा या फिर उन्हें कैसे किया जाएगा? हाँ ये सर, हम अजय लोग अजय ठाकुर सर ने पूछा है ये सवाल झारखंड सर से, हम और लोग मैं भी बताने वाले सर बताने वाले हम लोग जी एक टूल आपको यहाँ जी पर दिखाने वाले हैं इस सेशन में। ओके ओके हाँ, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे सर। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ओलैब्स जो ऑनलाइन लैब्स वर्चुअल लैब दीक्षा पर भी है उसमें क्या अवेलेबल है और लैब में हमने क्या क्या कंसिडर किया है। वर्चुअल लैब में हमें क्या क्या कंसिडर करना होता है या जो भी पॉइंट्स मुख्य बिंदु हमें ध्यान में रखने होते हैं वो एक बार देख लेते हैं और आपको एक आइडिया देते हैं। फिर उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे वर्चुअल ऐप के लिए कौन कौन से टूल हैं और एक टूल का हम डेमोन्स्ट्रेशन भी देंगे। जैसे कि मैंने आपको बोला था थेरी, तो आप देखिए थेरी पे क्लिक किया तो ये थेरी है, ये थेरी है पूरा। इसमें जो भी बुक में थेरी दिया है या मैनुअल में थेरी दिया है वो यहाँ पर मेंशन है, तो स्टूडेंट को कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, एक ही जगह पे उसे सब मिल रहा है। प्रोसीजर भी देखिए, हमने दोनों प्रोसीजर डाला है, हाउ वी कैन परफॉर्म इन रियल लैब, रियल लैब का मतलब फिजिकल लैब में कैसे आप कर सकते हैं और सिमुलेटर में कैसे आप कर सकते, दोनों दिया है। और ये लैब हिंदी में भी अवेलेबल है, हिंदी मराठी और मराठी में भी अवेलेबल है। बहुत सारे महाराष्ट्र से भी टीचर जुड़े हुए हैं, उनके लिए बता दूं ये सारी लैब हमारी मराठी में भी उपलब्ध है। फिर एनिमेशन भी दिया हुआ है कि अगर किसी स्टूडेंट को दिक्कत है कैसे करना है तो वो ये एनिमेशन भी देख सकता है। तो आप देख सकते हैं ये एक एनिमेशन का आइडिया दे रहे हैं। इस तरह के एनिमेशन भी कुछ लैब में हैं जिनको आप यूज कर सकते हैं बिफोर गोइंग टू द फिजिकल लैब। और फिर ये सिमुलेटर है, यहाँ पर सिमुलेटर में आप देख सकते हैं ये बहुत सारे मटेरियल दिए हुए हैं,
जो मटेरियल आपको ट्राई करना है वो मटेरियल आप सिलेक्ट कर सकते हैं, लेंथ ऑफ द वायर, डायमीटर ऑफ द वायर, ये सब चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद सिंपल आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, और आप इस सर्किट को कंप्लीट कर सकते हैं। तो मैं एक्टिविटी नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ आपको ये बता रही हूँ कि वर्चुअल लैब में हम क्या क्या अफोर्डेंस देना चाहिए या हेल्प देनी चाहिए जो जो कि इम्पोर्टेंट है फॉर वर्चुअल लैब। तो एक तो आपने वेरिएशन दिया, दूसरा आपने देखा सर्किट डायग्राम, और अगर मुझे नहीं आता है सर्किट डायग्राम तो यहाँ पे एक बटन है शो सर्किट डायग्राम। अगर मैं सर्किट डायग्राम पे क्लिक करती हूँ तो एक डायग्राम बन जा रहा है, तो इस डायग्राम को देख के स्टूडेंट को हेल्प मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर भी हेल्प है जो आपको बताएगा एक एक करके कि स्टेप बाय स्टेप क्या करना है। जैसे फर्स्ट स्टेप था सिलेक्ट द मटेरियल, चेंज द लेंथ ऑफ द वायर, तो ये हमारे पास इसमें है। और आप नीचे देखिए यहाँ पर वैल्यूज भी है, अगर मैंने कनेक्ट कर दिया और कुछ वैल्यूज जो आप कनेक्ट सर्किट कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो वैल्यूज आएंगी वो आपने नोट डाउन की, उसके बाद आप देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस कैलकुलेट होता है। तो ये मैं रैंडम कर रही हूँ अभी, आप जो वैल्यू आएगी वो नोट करके कर सकते हैं। तो मैं ये बताना चाह रही हूँ कि बहुत सारे जगह लैब में ये ग्राफ की फैसिलिटी भी दी हुई है। जब ये कंप्लीट हो जाता है नोटिंग, जो कि इम्पोर्टेंट है एक लैब पर्सपेक्टिव से, आप इसका ग्राफ भी बना के देख सकते हैं, आप इसको प्रिंट आउट भी ले सकते हैं और अपने मैनुअल में लगा सकते हैं। तो ये ग्राफ बनाया है क्योंकि मैंने एक ही पॉइंट एंटर किया, तो एक ही ग्राफ में हमें पॉइंट दिख रहा है। अगर मैं ज्यादा वैल्यू एंटर करूंगी और ग्राफ ड्रॉ करूंगी तो वैसे वो ग्राफ बनेगा। तो इसको हम बोलते हैं कि दीज आर द एक्स्ट्रा अफोर्डेंस जो हमने लैब के पर्सपेक्टिव से प्रोवाइड की है वर्चुअल लैब एनवायरमेंट। उसके बाद इम्पोर्टेंट और है कि हमने वाइबहोस उसको प्रैक्टिस के कुछ क्वेश्चंस भी दिए हैं कि जब वो कंप्लीट कर लेता है तो ये प्रैक्टिस के क्वेश्चंस को भी देखें। तो ये तो एक एग्जाम्पल दिखाया मैंने आपको फिजिक्स का, केमिस्ट्री का भी वैसे ही है, बायोलॉजी का भी सेम है, और ये थोड़ा सा अलग है जिसमें सोशल साइंस का हमने ट्राई किया है लेयर ऑफ एटमोसफेयर। तो ये लैब को आप स्टार्ट करने से पहले देखिए कि इस लैब का ऑब्जेक्टिव क्या है, टू आइडेंटिफाई द मेन लेयर ऑफ अर्थ एटमोसफेयर। फिर द स्टूडेंट विल एबल टू लिस्ट द लेयर ऑफ अर्थ एटमोसफेयर। स्टार्ट करेंगे, देन लेट्स गो। तो इस एक्टिविटी में क्या करना है, एक बार क्विक इंस्ट्रक्शन आएंगे और हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो पहला है कि जो भी कितने लेयर्स होते हैं तो हमें देखना है, तो क्लिक करेंगे शो द लेयर्स। अभी यहाँ पे धीरे धीरे लेयर्स बन रही है। तो ये सोशल साइंस का ज्योग्राफी सब्जेक्ट का है, तो थोड़ा सा डिफरेंट है फिजिक्स मैथ्स और बायोलॉजी से। तो वही मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ कि जो जो सब्जेक्ट होंगे वह सब्जेक्ट के हिसाब से आपको अफोर्डेंस मिलेगा। आप जैसे इसमें मैंने नेक्स्ट किया तो वो पूछ रहा है शो रेंज। अगर आपको रेंज देखनी है हर एक लेयर की तो आप क्लिक करेंगे शो रेंज, तो ये आपको आपको रेंज दिखाएगा। और इसमें आपको बताना है कौन सी पांच लेयर है। मैं अभी रेंडमली क्लिक कर रही हूँ कोई भी पांच लेयर में, अब देखती हूँ सही है या नहीं। छह कर दिया है, मैं क्लिक करूंगी नेक्स्ट पे तो मुझे पता चलेगा मैंने ज्यादा सिलेक्ट की है, तो मुझे पांच ही सिलेक्ट करनी है क्योंकि पांच है तो मैंने पांच ही सिलेक्ट करनी है। फिर मैं क्लिक करूंगी तो आप देख सकते हैं मैंने दो जो ली है वो गलत है और ये तीन जो है वो सही है। तो ऐसे मुझे पता चल रहा है कौन सी सही है और कौन सी गलत है, तो मुझे फीडबैक भी मिल रहा है यहाँ पर। अभी मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगी तो फिर आएगी आपकी नेक्स्ट एक्टिविटी की जो पांच हमारी सही वाली लेयर्स है उसको यहाँ पे पर्टिकुलर स्टेप्स पे ड्रैग और ड्रॉप करना है। तो अगर मैं ये कर रही हूँ ड्रैग एंड ड्रॉप, मुझे लेयर के साथ जो ब्लॉक्स दिए हुए हैं ये नाम वहां पर ड्रैग एंड ड्रॉप करने हैं, और फिर नेक्स्ट पे क्लिक करूंगी तो पता चलेगा सिर्फ दो ही मैंने सही प्लेस किए और बाकी के गलत हैं। तो जब मैं इस पे क्लिक करूंगी हिंट पे तो मुझे पता चलेगा कि मैंने क्या गलती की। तो ये जो तीन मैंने गलत किए उनका एग्जैक्ट पोजीशन क्या होता है वो मुझे हिंट में मिलेगा। तो ये आप देख सकते हैं कि ये सोशल साइंस लैब है तो थोड़ा डिफरेंट अफोर्डेंस हमने प्रोवाइड किए हैं, डिफरेंट अप्रोच यूज किया है। और एक आपको दिखाती हूँ लैंग्वेज का, अगर आप देखेंगे लैंग्वेज में तो जब आप लैंग्वेज में जाते हैं तो हिंदी इंग्लिश और संस्कृत सबका अलग अलग दिया हुआ है। एक संस्कृत का एग्जाम्पल हम लेते हैं तो संज्ञा शब्द रूप, आप सभी को पता होगा जो भी संस्कृत सब्जेक्ट पढ़ाते हैं और जिन्होंने पढ़ा हुआ है संज्ञा शब्द रूप, तो ये टेबल हम लोग पढ़ते हैं। तो इसमें भी जो जो उससे रिलेटेड चीजें हैं जैसे कौन सा शब्द लेना है, अकारांत लेना है, इकारांत लेना है, वो सब यहाँ पर हमने दिए हुए हैं।
अब यहाँ पर सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके स्टूडेंट कर सकता है, और जब वो सबमिट करेगा तो उसे पता चलेगा उसने गलत किया है, और क्लिक करेगा तो ये फीडबैक आएगा। तो ये मैं बोलना चाहती हूँ आपको ये डिफरेंट लैब दिखा के, क्योंकि ये पूरा ऑनलाइन लैब्स का सेशन नहीं है, तो सिर्फ ये बता रही हूँ कि देखिए जो जो सब्जेक्ट हमने देखे अभी, हिंदी का देखा, हिंदी और संस्कृत सेम है ऑलमोस्ट, हिंदी संस्कृत देखा, इंग्लिश में देखेंगे तो आप जैसे सेंटेंसेस होते हैं तो उसमें सेंटेंसेस के फॉर्म में सिलेक्ट कर सकते हैं, और सोशल साइंस में देखा आपने कि सोशल साइंस में एक लैब देखी जिसमें ज्योग्राफी की थी, और अगर आप सोशल साइंस में दूसरी लैब देखेंगे तो जैसे आपका हिस्ट्री की लैब है, हिस्ट्री की लैब अभी इन प्रोसेस है, तो टाइमलाइन होता है, तो टाइमलाइन बनाना है, ये आपका एक मैंने क्विकली खोल दिया इंग्लिश का, तो ये टेंसेस, तो इस तरह से हम लोग देख सकते हैं कि क्या क्या लैब के अफोर्डेंस हैं, और वो हमने वर्चुअल लैब में कंसिडर किए हैं। सो एक एग्जाम्पल मैंने ऑनलाइन लैब्स लिया, इस ऑनलाइन लैब से आप देख सकते हैं ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, और हर सब्जेक्ट की लैब में उसके रिलेटेड अफोर्डेंस और जो भी मटेरियल ऑब्जेक्ट्स हैं, उसकी जो रिलेटेड हिंट है, जो गाइडेंस है उस लैब को करने के लिए, वो सब हमने प्रोवाइड की है। तो सोशल साइंस में अलग है, लैंग्वेज में अलग है, मैथ्स में अलग है, और दूसरे सब्जेक्ट्स में अलग है। तो अभी हम वापस प्रेजेंटेशन पे जाएंगे। वापस प्रेजेंटेशन पे देखिए, तो ये डेमो हमने देखा वर्चुअल लैब का, diksha.gov.in virtuallab.html में आप जाएंगे तो वहां पर आपको क्लास वाइज, जब आप क्लास वाइज ओपन करेंगे तो वहां पे मैनुअल्स आएंगे, और वो मैनुअल्स में आपको जो भी लैब बन चुकी है अभी तक उसका लिंक मिलेगा, तो आप देख सकते हैं। अभी मैंने क्विकली जस्ट इतना ही दिखाया है कि कौन कौन से अफोर्डेंस हैं, क्या गाइडेंस हम प्रोवाइड कर सकते हैं जब हम डेवलप करते हैं वर्चुअल लैब, तो क्या चीजें इंपॉर्टेंट है टू बी कंसिडर वाइल डेवलपिंग ए वर्चुअल लैब, तो वो हमने दिखाया है। सिर्फ ऐसा नहीं कि हमने रैंडम कुछ एनिमेशन बना दिया या फिर रैंडम एक स्टेप्स बना दिए, देर इज ए प्रॉपर स्टेप्स टू डेवलप अ वर्चुअल लैब, सो वी विल सी दैट देर इज ए सम यूसेज सिनेरियो, हम कैसे यूज कर सकते हैं वर्चुअल लैब को अपनी रेगुलर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में कैसे यूज कर सकते हैं। तो पहला है कि फिजिकल लैब में जाने से पहले, पहला बेस बिल्कुल बेसिक है कि फिजिकल लैब में जाने से पहले स्टूडेंट को नहीं पता कि क्या है लैब में, कौन सा एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, तो हम उनको दिखा सकते हैं कि ये वर्चुअल लैब बोला है ऑनलाइन लैब्स के माध्यम से, कि आप ये लैब देखिए कि इसको कैसे हम लैब में करने वाले हैं, कौन कौन से इक्विपमेंट्स यूज होने वाले हैं, तो वो एक बार ऑनलाइन इन्वायरमेंट में देख लेगा तो उसको ईजी रहेगा फिजिकल लैब में। तो ये हमारा सजेशन है, एक आइडिया है कि हम इस तरह से यूज कर सकते हैं। दूसरा एक आइडिया ये है कि अगर हम फिजिकल लैब हम कर चुके हैं, तो एक बार हमने फिजिकल लैब कर लिया एक सिनेरियो में, लेकिन अभी स्टूडेंट को पता चल गया कि लैब कैसे करनी है, और ही वॉन्ट टू ट्राई आउट डिफरेंट सिनेरियोज, तो फिर हम उसको बोल सकते हैं कि दिस इज वन लैब फॉर विच ऑनलाइन लैब और वर्चुअल लैब इज एग्जिस्ट, नाउ यू कैन रिफर दैट वर्चुअल लैब एंड कैन डू द एक्सपेरिमेंट। तो अभी हमारे पास उसने लैब कर ली है, उसको बोलेंगे कि आप जाओ फिर से वर्चुअल लैब को रिफर करो ऑनलाइन लैब्स को, और वहां पर डिफरेंट वेरिएशन ट्राई करो, तो यहाँ पे क्या होगा वो वेरिएशन भी ट्राई आउट कर पाएगा और लैब ऑलरेडी वो कर चुका है, तो वो तो आपके दो बेसिक सिनेरियो हो गए। तीसरा सिनेरियो है जहां पर टीचर यूज कर सकता है इसको बहुत ही यूजफुल तरीके से, जिसमें हम लोग सजेस्ट कर रहे हैं कि जैसे आप कोई कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं, जैसे सपोज हुक्स लॉ बता रहे हैं, या फिर हम बता रहे हैं कि फोकस लेंथ ऑफ लेंस क्या है, विदाउट लैब सेटअप अगर आप बताना चाहते हैं तो ये आप कंसेप्ट को क्लास में दिखा सकते हैं ऑनलाइन लैब्स की हेल्प से, उनको बताइए कि ये इस तरह से बिहेव करता है लेंस, इस तरह से इसकी लेंथ चेंज होती है, और उनको बोलिए कि ये सब डिफरेंट सिनेरियोस आप ट्राई कर सकते हैं, और हर सिनेरियो में क्या रिजल्ट आने वाला है वो आप एक्सप्लेन कर सकते हैं ड्यूरिंग द क्लासरूम। चौथा है कि अभी आपने क्लासरूम में तो जब एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो चौथा सिनेरियो ये है कि क्लासरूम में ही आप उसको बोलें, आप पहले से उनको करके आने को बोलें, और क्लासरूम में आप पूछें कुछ भी एक सिनेरियो चेंज कर दें, जैसे कि अगर मैंने आपको एक एग्जांपल बताया कि मैंने वायर का टाइप चेंज कर दिया या लेंथ चेंज कर दिया, और उसके बाद मैं बोलूं कि वायर के टाइप और लेंथ के बाद आप बताइए कि अभी इसमें क्या होगा,
और जैसे मैं एक्सपेरिमेंट हुक्स लॉ का कर रही हूँ तो उसको बीच में रोक के बोलूँ कि अगर मैं 25 kg वेट रखूंगी तो क्या होगा। अच्छा, आपको प्रेजेंटेशन नहीं दिख रहा है क्या? प्रेजेंटेशन दिख रहा है सभी को? चेंज नहीं हो रहा है, स्लाइड जा ही नहीं रही है। चेंज नहीं हुई। अच्छा, ओके। अभी नहीं, हाई तो दे रहा है लेकिन, और इसको स्लाइड मोड में चलाइए प्लीज। एक मिनट, नो स्लाइड इज नॉट विजिबल, अभी ना। या नाउ इट्स ओके विजिबल। ओके नाउ ओके नाउ यस इट यस इज ओके, ओके। नाउ इट इज विजिबल, यस विजिबल विजिबल मैम, क्लियरली। ओके ओके, थैंक यू। हाँ, तो मैंने पहले जो सिनेरियो दो डिस्कस किए वो ही वही थे। यूसेज वन, मतलब आप लैब में जाने से पहले उनको दिखाइए, लैब के बाद। और ये वाला जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि चौथा मोड, मतलब फोर्थ टाइप का, वी आर सजेस्टिंग कि आप कैसे कर सकते हैं। तो आपने उनको बोल दिया कि आप एक लैब देख के आओ। उसके बाद आपने सेम लैब आपने क्लास में दिखाई, और बीच में वो लैब रोक के आप पूछ सकते हैं कि अभी क्या होगा इसमें। जैसे कि आप अगर हुक्स लॉ करा रहे हैं तो हुक्स लॉ सबको बताए कि 5 kg वेट या 8 kg वेट के साथ होगा। तो आप रेंडमली उसको पूछ सकते हैं कि अगर 25 kg वेट किया तो क्या होगा, और अगर कुछ और डिफरेंट वेट हम यूज करेंगे तो क्या होगा। सिमिलरली फॉर अदर एक्सपेरिमेंट, बीच में वो एक्सपेरिमेंट आप कहीं भी किसी भी स्टेप पे रोक के पूछ सकते हैं कि व्हाट विल बी द नेक्स्ट आउटकम। तो दिस इज बेसिकली योर एक्टिव लर्निंग। एंड ऑल्सो द यूसेज मोड 5, नो फिजिकल लैब अवेलेबल। तो जो अभी हमने देखा ड्यूरिंग द कोविड टाइम, ड्यूरिंग द कोविड टाइम वी ऑल रियलाइज दैट इफ फिजिकल लैब विल नॉट बी अवेलेबल टू एक्सेस एट ऑल, व्हाट वी विल डू। तो ओ लैब्स कैन ऑल्सो फंक्शनल एज ए रिप्लेसमेंट फॉर द फिजिकल लैब। एटलीस्ट दे कैन डू सम एक्सरसाइज ऑन ऑनलाइन इन्वायरमेंट वेयर ऑफलाइन लैब इज नॉट अवेलेबल। दे कैन ऑल्सो मेंटेन द लैब रिकॉर्ड। जैसा मैंने बताया है कि रिकॉर्डिंग हो सकती है, जो भी ऑब्जर्वेशन वो रिकॉर्ड कर रहे हैं, जिस लैब में भी जरूरत है ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड करने की वो कर सकते हैं। तो दे कैन मेंटेन द लैब रिकॉर्ड इन द ऑनलाइन इन्वायरमेंट, और वो उसका प्रिंट लेके भी सबमिशन कर सकते हैं। ऑल्सो दे कैन प्रोड्यूस द असेसमेंट जब भी वो लैब कंप्लीट करते हैं, उसके बाद वो सेल्फ असेस कर सकते हैं विथ सम वाइवोस क्वेश्चंस। तो इट कैन बी यूजफुल इन दैट सिनेरियो ऑल्सो। नाउ वी विल मूव टूवर्ड्स, अभी हमने देख लिया कि क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं फॉर अ वर्चुअल लैब, क्या जरूरत है वर्चुअल लैब की, व्हाट इज द नीड ऑफ वर्चुअल लैब, व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ वर्चुअल लैब। एंड ऑल्सो वी हैव सीन वन एग्जाम्पल ऑफ वर्चुअल लैब, दैट इज द ऑनलाइन लैब्स फॉर स्कूल्स। नाउ वी विल मूविंग फॉरवर्ड टूवर्ड्स बिल्डिंग अ वर्चुअल लैब। सो बिल्डिंग अ वर्चुअल लैब, एज वी ऑल सीन दैट कोर पार्ट ऑफ वर्चुअल लैब इज सिमुलेटर, विच इज अ सॉफ्टवेयर प्रोग्राम विच मिमिक द इंटेंटेड बिहेवियर। मीन्स वी नीड टू डेवलप अ सिमुलेटर दैट इज वेरी मच सिमिलर टू योर फिजिकल एक्टिविटी, आइदर इट इज मैथमेटिकल एक्टिविटी, साइंस रिलेटेड एक्टिविटी और एनी अदर सब्जेक्ट रिलेटेड एक्टिविटी। सो वी नीड टू आइडेंटिफाई वॉट आर द रिक्वायरमेंट ऑफ दैट सिमुलेटर, और वॉट आर द रिक्वायरमेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर टॉपिक। सो अकॉर्डिंगली वी नीड टू डिजाइन द सिमुलेटर। सो हेयर लाइक इन पेंडुलम ऑसिलेशन, वी हैव टू फॉलो द ग्रेविटी रूल्स, वी हैव टू फॉलो द मोशंस अकॉर्डिंग टू द ग्रेविटी। तो ये जो कुछ पॉइंट्स हैं, ये सब चीजें हमें बहुत ही केयरफुली पॉइंट आउट करनी है ड्यूरिंग द डिजाइन ऑफ अ वर्चुअल लैब। जैसे कि मैथमेटिक्स में है तो ऑल द एप्लीकेशन ऑफ मैथ्स रूल, इवन द पार्शियल आंसर फॉर सम एक्टिविटी, वी नीड टू शो दैट पार्शियल आंसर ऑल्सो। तो यहाँ पे कुछ स्टेप्स हमने मेंशन किए हैं कि आप किस तरह एक सिमुलेशन बिल्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहला इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ टॉपिक, किस टॉपिक पे आपको सिमुलेशन और वर्चुअल लैब बनाना है। वो टॉपिक आइडेंटिफिकेशन बहुत इम्पोर्टेंट है, क्या रियली में उस टॉपिक को वर्चुअल लैब की जरूरत है। कई सारे टॉपिक ऐसे होते हैं जिसमें नहीं है स्कोप, तो जबरदस्ती उसमें बनाने से अच्छा वी नीड टू आइडेंटिफाई द इम्पोर्टेंट टॉपिक्स।
फिर उस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए वी नीड टू रिफर द मैनुअल, वॉट एवर मैनुअल इज देयर. अगर मैनुअल नहीं है तो टेक्स्ट बुक में जो भी स्टेप्स दिए हुए हैं या टेक्स्ट बुक में जो अप्रोच से एक्सप्लेन किया हुआ है उस अप्रोच से हम बना सकते हैं इस सिमुलेशन का अप्रोच. फिर हमें आइडेंटिफाई करना है कि उस पर्टिकुलर सिमुलेशन में क्या क्या ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ेगी. जैसे कि अगर मैं मैथ्स का लूँ या फिर आपने सोशल साइंस में देखा तो सोशल साइंस में हमें मैप की जरूरत थी, और अगर हम इधर देखें मैथ्स में तो हमें कहीं स्केल की जरूरत पड़ेगी, प्रोट्रैक्टर की जरूरत पड़ेगी या सीजर की जरूरत पड़ेगी. तो ऐसे कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं तो हमें आइडेंटिफाई करने हैं. जैसे केमिस्ट्री का एग्जाम्पल लें तो हमें केमिकल्स पता होने चाहिए कौन से हैं, हमें फायर चाहिए कि नहीं चाहिए, बीकर चाहिए कि नहीं चाहिए. तो ये सब ऑब्जेक्ट्स हैं, वी नीड टू आइडेंटिफाई दैट ऑब्जेक्ट्स रिलेटेड टू दैट सिमुलेशन ओनली. ऐसा नहीं है कि उस सब्जेक्ट में सारे हैं तो वो सारे ऑब्जेक्ट दो, उस सिमुलेशन में जो ऑब्जेक्ट्स इंपॉर्टेंट है वही ऑब्जेक्ट लेना है. देन डिसाइड व्हाट काइंड ऑफ अफोर्डेंस यू आर गोइंग टू प्रोवाइड इन द लैब. क्या हम उसको एडिशनल फैसिलिटी देने वाले हैं, उसको हिंट देने वाले हैं, उसको गाइडेंस देने वाले हैं. अगर वो गलती कर रहा है तो वहां पर उसे वो गलती, जैसे अभी मैं ड्रैग ड्रॉप कर रही थी तो मुझे वो ड्रैग ड्रॉप अलाउ किया, लेकिन कुछ ऐसी भी एक्सरसाइज होगी जहां पे मैं ड्रैग ड्रॉप अलाउ ही ना करूं. इसका मतलब है मैं उसे गाइड करूं कि आपको इस पोजीशन पे नहीं, इस पोजीशन पे ड्रैग करना है. और फिर उसके बाद फीडबैक हमें क्या देना है, मिस्टेक्स पे उसको मिस्टेक्स पे फीडबैक देना है या पहले ही उसको गाइड करना है. तो इस टाइप के अफोर्डेंस यू कैन डिसाइड कि क्या क्या हमें लैब में रखना है. फिर उसके बाद आप स्टोरी बोर्ड डेवलप करिए कि क्या स्टेप्स होंगे, पहला क्या स्टेप होगा, दूसरा क्या स्टेप होगा, और हर स्टेप पे क्या क्या आपको आउटपुट देना है. फिर वी विल डेवलप अ प्रोटोटाइप, और वो प्रोटोटाइप बनाने के बाद आप खुद ही एज ए टीचर पहले वो जो प्रोटोटाइप बना है उसको रिव्यू करिए, हर स्टेप बाय स्टेप में करिए और रिव्यू करिए कि वेदर दिस प्रोटोटाइप इज रियली मीटिंग द ऑब्जेक्टिव ऑफ दैट टॉपिक और नॉट. सो लर्निंग आउटकम जो भी आपने डिसाइड किया है वो पूरा है या नहीं वो आप डिसाइड करिए. एंड आफ्टर दैट यू आर रेडी टू बिल्ड अ सिमुलेशन फॉर अ वर्चुअल लैब. सो सिमुलेशन आपका बन गया है, बट ओनली सिमुलेशन इज नॉट इम्पॉर्टेंट. वी नीड टू प्रोवाइड अ कम्प्लीट इको सिस्टम. वी आर रिकमेंडिंग दैट सिमुलेशन अलोन इज नॉट सफिशियंट, वी हैव टू प्रोवाइड अ कम्प्लीट इको सिस्टम. सो वी विल प्रोवाइड अलॉन्ग विद द सिमुलेशन, वी नीड टू प्रोवाइड द थियरी रिफरेंस मटेरियल करस्पॉन्डिंग टू दैट लैब. जो भी इंस्ट्रक्शन देने हैं वो लैब को करने के लिए वो भी हमें लिखने चाहिए सेपरेटली, और हेल्प फीडबैक जो भी हमें देना है वो भी हम लिख सकते हैं. और एडिशनल रिसोर्सेज अगर कुछ हैं वो पर्टिकुलर सिमुलेशन से रिलेटेड, टॉपिक से रिलेटेड, तो वो भी हम मेंशन कर सकते हैं. और आफ्टर दैट रिव्यू क्वेश्चन कि वो एक्टिविटी कर ली है, उसके बाद हम कुछ क्वेश्चन पुटअप करेंगे कि जस्ट ट्राई टू आंसर द क्वेश्चन बेस्ड ऑन द दिस सिमुलेशन. तो ये जो है सिमुलेशन के अलावा अगर आपको ये सब चीजें बनानी है तो कोई भी आप स्टोरी बोर्ड का टूल यूज कर सकते हैं और टेक्स्ट डॉक्यूमेंट यूज कर सकते हैं विद डायग्राम टू क्रिएट द इकोसिस्टम अपार्ट फ्रॉम द सिमुलेशन. और सिमुलेशन के लिए टूल्स जो हैं स्क्रैच, जियोजेब्रा, ये दोनों भी विजुअल प्रोग्रामिंग मैकेनिज्म है. इन सबका अलग अलग सिंटेक्स है. और अगर आप इसके अलावा देर आर मेनी मोर टूल्स, तो जो भी डिफरेंट टूल्स हैं, सम टूल्स आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड, फॉर दैट वी नीड अ कंप्यूटर प्रोग्रामिंग स्किल्स टू बी डेवलप. तो यूजली टीचर्स के लिए डिफिकल्ट होता है, मे बी कंप्यूटर साइंस टीचर्स कैन ट्राई अ लिटिल बिट हायर टूल्स टू यूज और टू बिल्ड अ सिमुलेशन, बट सिंपल एक टीचर के लिए जियोजेब्रा, मैथमेटिक्स के लिए वी आर सजेस्टिंग, एंड स्क्रैच ऑल्सो. कोई भी आपको सिमुलेशन बनाना है किसी भी एक्टिविटी के लिए तो स्क्रैच इज ऑल्सो अ यूजफुल, इजी टू यूज टूल. ये दोनों इजी टू यूज है, दैट्स वाई वी हैव लिस्टेड हियर. नाउ वी विल सी वन एग्जाम्पल ऑफ जियोजेब्रा, हाउ वी कैन डेवलप वन वर्चुअल लैब इन जियोजेब्रा. सो नाउ वी विल ओवर टू प्रियंका फॉर जियोजेब्रा टूल डेमोन्स्ट्रेशन. यस प्रियंका. या थैंक यू मैम. Now we will see the GeoGebra.
What is a GeoGebra? GeoGebra is a dynamic mathematics software for all levels of education that brings together geometry, algebra, or you can use spreadsheets, graphing, statistics, and calculus. And GeoGebra app, in that you can classroom resources are available, GeoGebra classroom or other features that continue to be available to the public for free. The features of this GeoGebra is that you can draw a GeoGebra algebraic identities or formulas, etc., and computer algebra apps. And it is easy to use interface. And there are some more powerful features for this GeoGebra. Then it is a authoring tool to create interactive learning resources as a web pages. Means by using this GeoGebra, developing one activity in this GeoGebra, you can give it to the others as a web page and they can try it out on their system. Then it is available in many languages for the users, and it is an open source system that is freely available to the users. So now we will see one example by using this GeoGebra tool. So I will share my screen. एक मिनट कैन यू विजिबल माय स्क्रीन. या सो जियोजेब्रा, ये अगर आप यहाँ देख सकते हैं तो geogebra.org ये अपनी वेबसाइट है जहाँ पे आप जाके ट्राई कर सकते हो. एंड यू कैन सी व्हाट आर दी अदर एक्टिविटीज दैट दे हैव ऑलरेडी गिवन. सो दिस इज द जियोजेब्रा वेबसाइट, दैट इज geogebra.org. So here you can see the multiple activities are there for geometry and algebra. And if you want to see the individual activities or resources, you just go to the resources tab, and where you will get all the activities done in this website itself. Algebra, geometry, measurement, if number sense operations or probability and statistics hai. So likewise, you can go and try it out. So यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलजेब्रा, डिविजन और इक्वेशंस, मल्टीप्लीकेशन हो या सब, ये ऑल टाइप ऑफ द एक्टिविटीज दैट इज डन इन जियोजेब्रा और ज्योमेट्री, यहाँ पे सब प्रोवाइड किया हुआ है. तो अगर आपको खुद से एक एक्टिविटी बनानी है तो आप जाएंगे यहाँ से जियोजेब्रा क्लासिक में. ओके, सो दिस इज द जियोजेब्रा क्लासिक पेज. सो ये अगर आप देख सकते हैं तो ये मैंने ऑलरेडी एक बना के रखा है जहाँ पे आप सम ऑफ द एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल जो होता है 180 डिग्री, वो आप ट्राई आउट करके देख सकते हैं. अगर आप हमने अगर एंगल चेंज भी कर दिया तो अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं तो सम 180 ही रहता है यहाँ पे. द एंगल सम ऑफ द एंगल्स ऑफ द थ्री दैट इज अल्फा, बीटा और गामा, इनका समेशन होता है 180 डिग्री. तो ये हम कैसे करेंगे ये मैं अभी आपको दिखाती हूँ. तो यहाँ पे मैं अगेन एक नया बना लेती हूँ जियोजेब्रा क्लासिक में. तो यहाँ से मैंने ये हटा दिया. अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं आपको बनाने के लिए. अगर ये आप टूल बार देखेंगे तो यहाँ पे आई है मूव, फ्री हैंड शेप और पेन इज गिवन. देन पॉइंट रिलेटेड जो होते हैं, जैसे पॉइंट निकालना है हमें, एक इंटरसेक्शन निकालने हैं, मिड पॉइंट्स निकालने हैं, तो वैसे यहाँ पे आ दिए हुए थे. लाइन्स रिलेटेड यहाँ पे दिए होते हैं, दे अदर देन परपेंडिकुलर लाइन्स, पैरेलल लाइन्स एक्सेट्रा, एंगल बाइसेक्टर, ये सब चीजें यहाँ पे दिखाई दे रहती है. जो जैसे अभी हम यहाँ पे यूज करेंगे ट्राइंगल, तो पहले तो मैं ये एक्सेस हटा देती हूँ. फॉर दैट राइट क्लिक क्लिक करके ये ऑप्शंस आते हैं, तो यहाँ से मैं एक्सेस हटा देती हूँ. तो पहला तो पहले हमें एक चाहिए एक टेक्स्ट जो अपना है टाइटल ऑफ दिस एक्टिविटी. तो वहां पे हम डालेंगे एंगल सम प्रॉपर्टी ऑफ अ ट्राइंगल.
ओके, तो ये मैंने यहाँ पे कर दिया। अगर इसको आपको बड़ा करना है तो राइट क्लिक करके आप सेटिंग्स में जाके इसकी जो अगर साइज वगैरह है उसको आप बढ़ा सकते हैं। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे लार्ज कर दिया, इसको बंद कर दीजिए। यहाँ पे इसको हम साइड में रख देते हैं। अभी हमें चाहिए एक ट्राइंगल, सो मैंने क्लिक कर दिया, ये क्लिक कर दिया और यहाँ पे क्लिक कर दिया। ठीक है, तो ये हमारा ट्राइंगल बन गया विद दी साइड्स ए बी एंड सी, एंड द वर्टेक्स वर्टाइसेस आर ए बी एंड सी, कैपिटल ए बी सी। ओके, सो ये हमारे हमारा बन गया है यहाँ पे ट्राइंगल। अभी हमें क्या चाहिए, एंगल्स चाहिए। तो एंगल कहाँ से मिलेगा मुझे, यहाँ से। तो ये इफ यू क्लिक ऑन दिस एंगल, जस्ट क्लिक ऑन दिस एंड क्लिक ऑन दी ट्राइंगल। तो ट्राइंगल पे क्लिक करने के बाद हमें क्या मिला, एंगल्स मिले, दैट इज अल्फा बीटा और गामा। ओके, तो दे आर ऑलरेडी शोइंग दैट अल्फा इज 84.81, बीटा इज 50.19, गामा इज 45 डिग्री। ठीक है, तो अभी हमें क्या करना है, इसका सम निकालना है। ओके, तो पहले तो इसके एंगल्स में कलर कर लेती हूँ। तो जस्ट राइट क्लिक ऑन एनी वन ऑफ द एंगल एंड गो टू द सेटिंग्स। तो सेटिंग्स में जाने के बाद अगर आप देख सकते हो कि इसका कलर कलर ग्रीन है, ठीक है, तो इसके ओपेसिटी में बढ़ा देती हूँ, तो हाँ ये ज्यादा विजिबल हो जाएगा एंगल। एंड इसकी जो साइज है वो मैं बढ़ा देती हूँ। ठीक है, तो इसका ये बढ़ गया। अभी मैं यहाँ पे क्लिक करूंगी, इसका भी साइज बढ़ा देती हूँ, इसका कलर मैं थोड़ा चेंज कर देती हूँ। ठीक है, इसका ओपेसिटी बढ़ा दिया। देन नेक्स्ट इज दिस एंगल, जस्ट ओपेसिटी बढ़ा देंगे, इसका साइज बढ़ा देंगे। ठीक है, इसका कलर चेंज कर देते हैं टू ब्लू। ये हो गया अपना एंगल्स। ठीक है, अभी ये एंगल होने के बाद हमें क्या चाहिए, तो पहले तो इसको ये जो एंगल्स है इनको मैं हाइड कर देती हूँ, क्योंकि ये हमें साइड में लगेंगे। तो इस ये जो अगर आप देख रहे हो, तो ये एंगल है हमारा ऑब्जेक्ट एंड दीज आर दी लेबल्स। ओके, सो हमें इन लेबल को हटाना है, तो इसको राइट क्लिक करके शो लेबल्स को हम डिसेबल कर देंगे। ठीक है, तो ये लेबल्स हट गए हमारे। अभी हम क्या करेंगे, एक टेक्स्ट ले लेते हैं। टेक्स्ट में हम डालेंगे कि हमें क्या चाहिए, सम ऑफ दी एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल। ठीक है, इक्वल टू, ये जस्ट अ टेक्स्ट, ये इससे कुछ नहीं होने वाला, ये हम जस्ट टेक्स्ट के रूप में ले रहे हैं इसको। तो इक्वल टू, अगर आपने देखा तो यहाँ पे एंगल्स हमारे क्या थे, अल्फा बीटा और गामा। तो मैं जस्ट एक रिप्रेजेंटेशन के लिए यहाँ पे लिख रही हूँ, दैट इज ट्राइंगल। यहाँ पे अगर नीचे अगर आप देख सकते तो यहाँ पे आपको वो सब ABC में आपको मिल जाएंगे, आपके अल्फा बीटा और गामा। तो यहाँ से उठा के मैंने सिर्फ अल्फा प्लस बीटा प्लस गामा, क्योंकि हमें चाहिए इनका एडिशन। ठीक है, तो ये जस्ट अ टेक्स्ट हुआ, तो ये यहाँ पे आ गया हमारा जस्ट अ टेक्स्ट। अभी हमें क्या करना है, इनका सम देखना है, राइट। तो यहाँ पे ये अगर आपने देखा ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, ये जो प्लस बटन है, यहाँ पे हम इनपुट, अगर आपको कुछ भी करना है, एडिशन करनी है, सब्ट्रैक्शन करना है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, तो मुझे क्या करना है, सम ऑफ दिस अल्फा बीटा और गामा, इनका सम करके देखना है। तो मैं यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखूंगी, सम इक्वल टू, अभी हमारे पास ऑलरेडी अल्फा बीटा गामा है, तो हम इन्हीं को यूज करेंगे, बिकॉज जैसे हमारा अल्फा चेंज होगा, बीटा चेंज होगा, वैसे हमारा समेशन भी चेंज होगा, राइट। तो अभी हम इन्हीं अल्फा बीटा और गामा को यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैं अल्फा प्लस बीटा प्लस गामा, और इसके बाद हम करेंगे एंटर। तो यहाँ पे अगर देखा आपने, तो यहाँ पे सम आ रहा है 180, क्योंकि ये जो सिस्टम है, जियोजेब्रा है, उसने ये अल्फा बीटा और गामा को प्लस कर दिया, एडिशन कर दिया, तो इसका एडिशन आता है 180 डिग्री। अभी हमें यहाँ पे इसको दिखाना है, तो हम कैसे दिखाएंगे, वापस से आप जाओगे टेक्स्ट में, टेक्स्ट में यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो अभी हमें क्या चाहिए, अल्फा प्लस बीटा और गामा। तो अल्फा ये अगर आप एडवांस्ड में देखेंगे, प्रीव्यू में आपको दिखता है कि स्क्रीन पे कैसे दिखेगा, और ये जो आप जियोजेब्रा का साइन दिख रहे हैं, यहाँ पे आपको वो वैल्यूज मिलेंगे जो इस वर्क बेंच में यूज हो रही है। तो यहाँ पे हमारे वर्क बेंच में क्या यूज हो रहा है, अल्फा बीटा और गामा। तो ये जहाँ पे दिख रहे हैं आप, ये अल्फा प्लस ये बीटा, ये क्या करेगा, यहाँ पे जो एक्चुअल वैल्यूज है, जो ट्राइंगल यूज कर रहा है एंगल्स, वो यहाँ पे शो करेंगे। तो अगर ये देखा आपने, तो यहाँ पे आपको क्या दिखा रहे हैं, 84.81, ये अगर देख रहे, तो अल्फा इज 84.81, बीटा इज 50.19 एंड गामा इज 45 डिग्री। ओके, सो
ये आ गया आपका एक्चुअल एंगल्स। अभी हम यहाँ पे इसको सम करेंगे, ठीक है? तो हमने जो लेफ्ट हैंड साइड में किया सम, दैट इज SUM सम, ये हम इसको यहाँ पे यूज करेंगे। तो अगेन टेक्स्ट लेते हैं, ABC टेक्स्ट, क्लिक ऑन दिस एंड सम, इट इज जस्ट अ टेक्स्ट, सम इक्वल टू। तो अगर यहाँ पे आप देख रहे हैं, दिस इज द ऑब्जेक्ट ऑफ अ ट्राइंगल, दैट इज सम, दैट वी हैव डन ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, विच इज 180 डिग्री। तो ये सम को यहाँ पे यूज कर लेंगे हम, इक्वल टू, ओके 180 डिग्री। अगर यहाँ पे ये अपना हो गया, इफ यू वॉन्ट टू सी द लेंथ ऑफ दी ट्राइंगल, दैट इज लेंथ ऑफ AB, लेंथ ऑफ BC, लेंथ ऑफ AC, दैट ऑल्सो यू कैन डू। तो इसके लिए हम कहाँ जाएंगे, डिस्टेंस और लेंथ, ओके? सो क्लिक ऑन दिस, जस्ट आपको क्या करना है, ए एंड बी पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे आपको AB की वैल्यू मिल गई, बी एंड सी पे क्लिक करना है तो आपको BC की वैल्यू मिल गई, सी एंड ए पे क्लिक करना है तो AC की वैल्यू मिल गई, ठीक है? तो ये हम यहाँ पे साइड में कर लेते हैं इसको। तो अभी नाउ यू कैन सी द लेंथ ऑफ दी साइड्स एंड दी एंगल्स, ओके? अगर मैं इसको चेंज करती हूँ यहाँ से, तो इफ यू कैन सी लेंथ इज ऑल्सो चेंजिंग एंड एंगल्स आर ऑल्सो चेंजिंग, बट सम इज 180 डिग्री, बिकॉज द सम ऑफ द एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल इज 180 डिग्री। अगर हम इसको राइट एंगल कर देते हैं, ठीक है, ये थोड़ा सा, हाँ, ये यू कैन सी दैट दिस इज 90 डिग्री एंड द अदर टू एंगल्स आर 61.39 एंड 28.61। सो सम ऑफ दी थ्री एंगल्स ऑफ अ ट्राइंगल इज 180 डिग्री। अगर आपको चेक करना है इक्विलैटरल के लिए, देन यू हैव टू मेक ऑल द साइड्स इक्वल एंड यू कैन जस्ट चेक इट आउट। नाउ करंटली इट इज आइसोसेलेस, दैट इज टू साइड्स आर इक्वल एंड अदर वन इज ग्रेटर और लेसर देन दी अदर टू, एंड इफ यू कैन सी द एंगल्स आर टू एंगल्स आर सेम, दैट इज 56.31, 56.31 एंड द वन इज 67.38, बट द सम इज 180 डिग्री। सो लाइक वाइज यू कैन ट्राई इट आउट द अदर थियरम्स ऑल्सो ऑफ योर ज्योमेट्री एंड अलजेब्रा, एंड यू कैन ट्राई इट आउट। अगर आपको पार्ट्स कट करके वगैरह दिखाना है तो वो भी आप दिखा सकते हैं। इसमें एक अदर ऑप्शंस भी होते हैं जहाँ पे आपको कोडिंग करनी पड़ती है, सो दैट मतलब जो, तो थोड़ा एडवांस वर्जन होता है जहाँ पे आप इस ये वर्चुअल लैब्स को इसमें बाय यूजिंग द जियोजेब्रा आप दिखा सकते हो। सो दिस इज वन एक्टिविटी ऑफ ऑनलाइन लैब्स। मीन्स व्हाट इज द क्वेश्चन? हाउ वी कैन मेंशन, मीन्स अगर हम यहाँ पे एक ट्राइंगल बनाते हैं, राइट? ओके, सो आई जस्ट यूज दिस पॉलीगॉन, जस्ट क्लिक थ्री पॉइंट्स ऑन अ ग्राफ एनी वेयर एंड जस्ट ज्वाइन द पॉइंट्स, ओके? सो दिस इज वन ट्राइंगल। नाउ यू हैव टू फाइंड द एंगल्स ऑफ दिस ट्राइंगल, देन जस्ट गो टू द एंगल, ओके? सो दिस इज अवर एंगल पार्ट, सो जस्ट क्लिक ऑन दिस एंड क्लिक ऑन द ट्राइंगल, जस्ट वन क्लिक ऑन द ट्राइंगल, देन यू विल गेट द एंगल्स इटसेल्फ, ऑटोमेटिकली ही विल शो यू द एंगल्स। सो नाउ ऑलरेडी अल्फा बीटा और गामा एन यूज फॉर दिस ट्राइंगल ABC एंड अवर अनदर ट्राइंगल इज DEF एंड दे आर यूज डेल्टा एंड अदर टू एंगल्स, ओके? सो लाइकवाइज यू कैन शो दिस ट्राइंगल्स। अगर आप टेक्स्ट के बारे में पूछ रहे हो कि टेक्स्ट में कैसे यूज करें, तो ABC टेक्स्ट को क्लिक करें और क्लिक एनी वेयर ऑन दिस ग्राफ, देन यू कैन सी दिस विंडो, एंड ये जो दिख रहा है जियोजेब्रा का जो साइन है नीचे, ये यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे दोज वैल्यूज आर शोन विच आर यूज इन दिस ग्राफ। इस ग्राफ में हमने जो कुछ भी किया, टेक्स्ट यूज किया, ABC पॉइंट्स यूज किए या फिर एंगल्स यूज किए, तो वो सब जो ऑब्जेक्ट्स है, व्हाट वी कैन से क्लियरली ऑब्जेक्ट्स, ऑब्जेक्ट्स यूज इन दिस ग्राफ, ये सब आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो अगर आप अभी जैसे क्वेश्चन है कि एंगल्स कैसे दिखाए, तो ये अल्फा बीटा गामा यहाँ पे जो है, अभी ये डेल्टा है, प्लस दिस प्लस, ओके करेंगे तो हमें ये एंगल्स यहाँ पे दिख जाएंगे। क्लियर? कैन आई स्टॉप? यस प्रियंका, थैंक यू प्रियंका फॉर डेमो ऑफ
जियोजेब्रा, एनसीईआरटी इज रेगुलरली ऑर्गेनाइजिंग ट्रेनिंग सेशन फॉर डिफरेंट टूल्स, कंटेंट क्रिएशन टूल्स। तो आप वो सेशन डिटेल में अगर आपको देखना है तो वो सेशन आप अटेंड कर सकते हैं। यहाँ पे हमने जस्ट एक क्विक डेमो दिया कि कैसे आप सिमुलेशन बना सकते हैं, एक एग्जाम्पल दिया है एक टूल का जो कि मैथमेटिकल एक्टिविटी के लिए यूजफुल है। अगर आपको और भी टूल्स देखने हैं तो फ्रीक्वेंटली एनसीईआरटी इज ऑर्गेनाइजिंग एंड दे विल ऑल्सो टेल यू मोर अबाउट दैट। सो वी विल जस्ट नाउ कम बैक ऑन अवर प्रेजेंटेशन। सो वी विल सी, सो जियोजेब्रा टूल इज डन। आई होप दैट विल बी यूजफुल फॉर यू। नाउ वी आर मूविंग फॉरवर्ड टू अनदर स्लाइड, दैट इज नाउ वी हैव डन द लैब। सो यू हैव क्रिएटेड द वर्चुअल लैब एंड मे बी ऑलरेडी देयर आर सेट ऑफ वर्चुअल लैब डन बाय अदर ऑर्गेनाइजेशन, लाइक आई हैव मेंशन यू अबाउट ओलैब्स। सो नाउ हाउ यू कैन अडॉप्ट दिस वर्चुअल लैब? सो नीड टू प्रोवाइड ए कॉम्प्रेहेंसिव इको सिस्टम टू रिड्यूस द टाइम टू यूज, बिकॉज देयर इज अ सिस्टम, एडिशनल सिस्टम यू हैव टू कवर इन द लिमिटेड टाइम सेट ऑफ अ वन अकेडमिक ईयर। सो यू हैव टू डिसाइड हाउ यू हैव टू यूज दैट। यू नीड टू अंडरस्टैंड डिफरेंट पेडागोजिकल एस्पेक्ट, हाउ यू कैन बेटर यूज इट इन डिफरेंट डे टू डे टीचिंग। सो बेसिकली वी हैव ऑल्सो कंसिडर्ड वेरियस पेडागोजिकल मैथड रिलेटेड टू दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट एंड वी हैव ऑलरेडी टेकन केयर ऑफ दैट अप्रोचेस। बट ऑल्सो एज ए टीचर इफ यू आर अडॉप्टिंग इट, यू कैन आइडेंटिफाई वेयर बेस्ट यू कैन यूज दिस। ऑल्सो ऑलवेज प्रोवाइड अ रिच सेट ऑफ अपॉर्डेस एंड गाइडेंस, बिकॉज हियर स्टूडेंट इज डूइंग इट अलोन, एंड ट्राई टू इंटीग्रेट इट टू द करिकुलम। मेक इट एज ए डे टू डे पार्ट ऑफ एक्टिविटी अलॉन्ग विद द लाइक वेन यू आर एक्सप्लेनिंग चैप्टर, यू आर डूइंग द क्वेश्चन आंसर, यू आर डूइंग द लैब एक्सपेरिमेंट फॉर दैट टॉपिक इन द फिजिकल लैब। सो इन दिस प्रोसेस यू कैन मेक सम प्लेस फॉर वर्चुअल लैब ऑल्सो। इन दैट वे स्लोली यू कैन यूज इट और इंटीग्रेट इन टू द करिकुलम। एंड नाउ वी विल सी वॉट आर द चैलेंजेस टू डेवलप अ वर्चुअल लैब, और एस वी आर द डेवलपर फॉर ऑनलाइन लैब, सो वॉट आर द चैलेंजेस वी फेस फॉर डेवलपिंग अ वर्चुअल लैब? बिकॉज एज अ डेवलपर सिमुलेशन, एज अ सेट सिमुलेशन इज बेसिकली अ कॉम्प्लेक्स प्रोसेस वेयर वी नीड टेक्निकल एक्सपर्टाइज, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग एक्सपर्टाइज, एंड दे आर नॉट द सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट। सो वी नीड अ इवेल्युएशन सिस्टम फॉर लैब। देर इज अ नो स्टैंडर्ड सिस्टम इट, बट वी नीड अ कंप्लीट इवेल्युएशन सिस्टम ऑफ लैब, प्रॉपर एंड टाइमली गाइडेंस इन द लैब। वी आर ट्राइंग टू प्रोवाइड सम गाइडेंस टू द स्टूडेंट वाइल परफॉर्मिंग द लैब, बट इज दैट सफिशियंट और वी नीड टू प्रोवाइड मेनी मोर थिंग्स देयर? एंड कोलोबरेशन, जैसे मैंने बोला कि अभी एक स्टूडेंट कर पा रहा है, लेकिन लैब में क्या होता है कि दो तीन स्टूडेंट कर सकते हैं। तो क्या हम ऐसी फैसिलिटी प्रोवाइड कर सकते हैं जहाँ पर दो स्टूडेंट मिलकर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं? सो दीज आर द चैलेंजेस जो हम रियल लाइफ में देखते हैं, फिजिकल लैब में वो हम कर सकते हैं क्या इन फिजिकल लैब? इमर्सिव एक्सपीरियंस, क्या हम उनको एक्चुअल एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर सकते हैं, लाइक ऑग्यूमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी काइंड ऑफ एक्सपीरियंस हम दे सकते हैं? और जैसे कि हम देखते हैं कि कहीं कहीं सब्जेक्ट में उनका इंटरेस्ट हो जाता है या फिर कोई बड़ी एक्टिविटी है तो उनका इंटरेस्ट चला जाता है, सो कैन वी रिटेन दैट इंटरेस्ट वाइल कंप्लीशन ऑफ अ कंप्लीट लैब? और नॉन ट्रेडिशनल सब्जेक्ट्स के लिए जो हमने अप्रोच ली, कैन दैट अप्रोच बी यूजफुल और नॉट? सो दीज आर द चैलेंजेस वी आर ऑल्सो फेसिंग, एंड दीज आर द चैलेंजेस फॉर द वर्चुअल लैब इटसेल्फ, कि ये सब फैसिलिटी हम दे रहे हैं या नहीं, और वट एवर इज देयर दैट इज सफिशियंट और नॉट? एंड नॉन साइंस सब्जेक्ट के लिए जैसे बोला कि मैथमेटिकल्स, लैंग्वेज, सोशल साइंस वेरी डिफिकल्ट बिकॉज देर इज अ नो रियल कंसेप्ट ऑफ लैब, देर इज अ नो फॉर्मल मैनुअल। सो विच टॉपिक वी कंसिडर फॉर द लैब डेवलपमेंट, वॉट आर द अप्रोचेज, स्टेप्स वी शुड यूज? वी आर टेकिंग हेल्प ऑफ द एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स, बट स्टिल वी नीड अ हेल्प ऑफ अ टीचर्स दैट दे आर
व्हाट इन व्हाट वे दे आर टीचिंग इन द क्लासरूम. जैसे आप क्लासरूम में पढ़ाते हैं वैसा एग्जैक्ट मेथड, और उस मेथड में हम टेक्नोलॉजी का यूज करके कैसे रिफाइनमेंट कर सकते हैं फॉर द नॉन साइंस सब्जेक्ट. साइंस सब्जेक्ट के लिए वेरी वेल डिफाइंड और जो कितने सालों से चले आ रहे मैनुअल्स हैं उनको वेल प्रूफ्ड मैनुअल्स हैं, तो वो दे आर वेरी हेल्पफुल. बट फॉर नॉन साइंस सब्जेक्ट वी आर रियली नीड हेल्प. सो लुकिंग अहेड वी आर वेरी सेटिस्फाइंग सो फार बिकॉज एनसीईआरटी इज वेरी मच प्रोवाइडिंग हेल्प टू अस. दे आर रेगुलरली रिव्यूइंग अवर लैब, प्रोवाइडिंग फीडबैक सो दैट वी कैन इम्प्रूव. बट एज आई सेड के वी नीड टू प्रोवाइड मोर लैब, वी नीड टू डू मोर सब्जेक्ट मोर लैब. सो वी नीड हेल्प फ्रॉम ऑल ऑफ यू, ऑल द टीचर्स इन्वॉल्व इन द टेक्नोलॉजीज, और नॉट आइदर इन टेक्नोलॉजी बट दे आर सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट एंड दे वॉन्ट टू हेल्प अस इन डेवलपमेंट ऑफ द लैब्स. तो बेसिकली डेवलपमेंट ऑफ द लैब्स में हमें चाहिए कि आप क्या टॉपिक जो डिफिकल्ट है स्टूडेंट के लिए, जिसमें उनको टेक्नोलॉजी की हेल्प से हम इंटरेक्टिव बना सकते हैं टू लर्न दैट टॉपिक. सो इस टाइप की हेल्प, जैसे सोशल साइंस में बहुत सारे हिस्ट्री है, सिविक्स है, और भी ऐसे टॉपिक्स है, इकोनॉमिक्स है, कि कैसे हम उनको इंटरेक्टिव बना सकते हैं कि स्टूडेंट इंटरेस्ट ले और क्या इनपुट उसमें सिस्टम में दे और हम किस टाइप का आउटपुट उसे प्रोवाइड करें. तो इस टाइप के हमें इनपुट्स चाहिए. जो भी टीचर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं दे कैन गिव सजेशन, दे कैन ऑल्सो गो टू अवर ओलैब्स वेबसाइट, दे कैन रिफर अवर ऑनलाइन लैब्स, एंड इफ दे वॉन्ट टू प्रोवाइड एनी फीडबैक, एनी सजेशन फॉर इम्प्रूवमेंट, दैट ऑल्सो दे कैन गिव. सो फॉर सजेशन एंड हेल्प इन लैब डिजाइनिंग ऑलमोस्ट फॉर ऑल ऑल सब्जेक्ट, सो दे कैन कॉन्टेक्ट अस ऑन etu@cdac.in, vidyakash@gmail.com. अवर वेबसाइट फॉर ऑनलाइन लैब्स इज olabs.edu, एंड फॉर रेगुलर अपडेट यू कैन ऑल्सो सी अवर फेसबुक पेज, ओलैब्स फेसबुक पेज. यस, so this is all about online labs. really we need help in non science or non traditional subject lab development, and also as we are saying we are providing content in different Indian languages, so we also need help for the translations. so any teacher want to contribute they can contact us. any queries related to the session, we are open for the query now. Yeah, we are open for the query. Any Yes. query? Excuse me, ma'am. I'm from Jharkhand, Bhupesh. Hello, आवाज आ रही है? 1 मिनट सर. हाँ सर बोलिए. Very nice presentation, ma'am. Virtual labs are really स्टूडेंट के लिए बहुत ही हेल्पफुल है. जहाँ लैब हम उन्हें नहीं दे सकते वो एटलीस्ट समझ सकते हैं. लेकिन एक चीज़ इसमें एक मिसिंग लग रहा है कि कई बार एक्सपेरिमेंट्स के दौरान ही कुछ ऐसी चीज़ें होती है कि कुछ उसमें नया होने का चांस होता है. जैसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट ऐसे हुए जैसे हम करना कुछ चाहते थे और कुछ किया तो एक कोई नई चीज़ बन गई और एक वो इनोवेशन होता था. अभी जब प्रोग्राम लिखे जाते हैं तो वो एक फिक्स्ड पैरामीटर्स फिक्स फॉर्मूले से उसको लिख दिया गया है. वो वही चीज़ें होंगी और मतलब थोड़ा सा इसमें वो वाला चीज़ कहीं हम लोग मिस कर रहे होते हैं कि जैसे ओम्स लॉ बता दिया सब कुछ कर दिया और जब बच्चा रियल जा रहा तो उसको तार जोड़ना ही नहीं आ रहा. तो वो वर्चुअल लैब से सब कुछ तो सीख लिया, डाटा वेरीफाई कर लिया, ओम्स लॉ वेरीफाई कर लिया, बट व्हेन इज गिवन द एक्चुअल एपरेटस एंड एक्चुअल वायर्स उसको पता ही नहीं कि ये एक्चुअली नट कैसे टाइट होगा और ये तार कैसे जुड़ेंगे. तो ये थोड़ा सा लैकिंग यहाँ लगता है. बट वर्चुअल लैब्स के और एक चीज और बोलना चाह रहा था जैसे कि वी हाउ वी टीचर्स ज्वाइन हैंड्स विद योर ऑर्गेनाइजेशन बिकॉज इन साइंस टीचर आई एम एमएससी फिजिक्स एंड आई हैव डन ऑल्सो एमसीए. तो आई हैव अ प्रोग्रामिंग नॉलेज ऑल्सो एंड आई हैव अ सब्जेक्ट नॉलेज ऑल्सो. सो आई वॉन्ट टू डेवलप वर्चुअल लैब्स. तो वॉट काइंड ऑफ थिंग्स आई नीड टू स्टडी और हाउ आई गेट बेनिफिटेड फ्रॉम एंड यस सर, बताती हूँ मैं आपको. हाउ सर कैन आई थैंक यू. कंट्रीब्यूट. हाँ थैंक यू सर फॉर योर पॉइंट. दिस इज देयर कि हम फिजिकल लैब को हम लोग पहले ही बोल रहे हैं कि रिप्लेस नहीं कर सकते, दैट इज वेरी मच इम्पोर्टेंट.
जो गलतियां हम फिजिकल लैब में करते हैं वो गलतियां करने का मौका सिमुलेशन में नहीं मिल सकता, बिकॉज वी आर रिस्ट्रिक्टेड. तो वी हैव अ रिस्ट्रिक्टेड एनवायरमेंट, बट वी कैन डू इनोवेशन, वी कैन प्रोवाइड अ लिटिल बिट मोर फ्लेक्सिबिलिटी देयर, वी कैन प्रोवाइड और गिव एनवायरमेंट टू डू मोर मिस्टेक्स देयर. बट फिर भी कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्शंस हमें लगाने पड़ते हैं. दिस इज अ लिमिटेशन ऑफ वर्चुअल लैब, एंड वेरी वेल वी आर सेइंग दैट वी कैन नॉट रिप्लेस अ फिजिकल लैब, दैट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट. सो दैट पॉइंट इज वेरी मच यूजफुल. एंड एज यू सेड दैट यू वॉन्ट टू कॉन्ट्रीब्यूट, सो यू कैन सेंड अ ई मेल टू अस, वी हैव मेंशन द ई मेल, एंड ऑन चैट ऑल्सो वी कैन एंटर अवर चैट मेल आई डी. तो जो भी सब्जेक्ट्स हैं, साइंस हुआ, मैथमेटिक्स हुआ, लैंग्वेज है या सोशल साइंस है, किसी में भी आप कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप पहले कांटेक्ट करिए, फिर हम आपको प्रोसेस बताएंगे. अगर आप टेक्निकल एक्सपर्ट नहीं भी हैं तो भी आप एक स्टोरी लाइन बनाने में, एक स्टेप्स बनाने में हमारी हेल्प कर सकते हैं, बिकॉज हमारे पास टेक्निकल टीम है. बट जो भी एक्सपर्टाइज आपकी है वो हम यूज कर सकते हैं. तो यहाँ पर हमने चैट में ईमेल आईडी दिया है और सिंपल है, etu@cdec.in, etu@cdec.in. यहाँ पर आप मेल करेंगे तो जो भी आपका इंटरेस्ट है वो आप मेल में लिख सकते हैं कि आप साइंस में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं या जिसमें भी, तो अकॉर्डिंगली हम हमारी टीम आपके साथ कांटेक्ट करेगी. थैंक यू सो मच। थैंक यू सर. एनी अदर क्वेरीज? थैंक यू मैम। नो थैंक यू सर. और कोई क्वेरी? नमस्कार, यस सर. आप डॉक्टर अशोक व्यास भोपाल से बोल रहा हूँ। हाँ नमस्कार सर, बोलिए. मैम, आपके सेशन में मुझे जो सबसे अच्छी बात लगी है कि आज तक मैंने कई सारे ऑनलाइन और ऑफलाइन सेशन किए हैं। सीआईटी में फेस टू फेस मोड वाला भी मैंने कई वर्कशॉप किए हैं, लेकिन आपने पहली बार संस्कृत के एग्जाम्पल आपके सेशन में थे। आपने वचन का भी प्रयोग किया, आपने विभक्ति का भी प्रयोग किया, आपने पुरुष का भी प्रयोग किया, संज्ञा का भी प्रयोग किया। तो ये सब देख के आज मुझे बहुत अच्छा लगा। नहीं तो अभी तक मैं सोचता था कि संस्कृत के एग्जाम्पल कहीं होते ही नहीं है, और संस्कृत के लिए कहीं किसी प्रकार की कोई सामग्री मटेरियल अवेलेबल है या नहीं है, या किस तरह से इसको आईसीटी में यूज कर सकते हैं, इसको लेके मैं बड़ा चिंतित रहता था। लेकिन आज आपके सेशन से मुझे बहुत अच्छा लगा। तो जहाँ भी संस्कृत में किसी भी प्रकार की कोई भी आवश्यकता है या कुछ नया प्रयोग होता है तो उसमें मैं कार्य करने का इच्छुक हूँ। तो जहाँ भी सर संस्कृत बहुत बात बहुत बहुत शुक्रिया है सर. तो मैं आप आपके देख, आपको लिए बताना चाहती हूँ मैं कि जब आप ऑनलाइन वेबसाइट पे जाएंगे, वहां पर जब आप लैंग्वेज में जाएंगे तो वहां पर संस्कृत का एक सब्जेक्ट है. तो संस्कृत में अभी तक हमने 4 लैब बना दी है, संज्ञा, शब्द रूप, धातु रूप, सर्वनाम रूप, एकवचन, बहुवचन, और हमारी 4 लैब डेवलप हो चुकी है जो अभी फीडबैक के लिए रुकी हुई है. तो अगर आप भी इसमें कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप हमारे मेल आईडी पे बस एक मेल भेज दीजिए, अपना ईमेल आईडी बता दीजिए और फर्दर हम आपके साथ कांटेक्ट करेंगे. जी और मैम, हम लोग, आपने जो हम बताया उस साइट को मैं देखता हूँ और मैं आपको ईमेल आईडी भेज दूंगा। हाँ, बिल्कुल, हमारा पूरा प्रयास है सर. संस्कृत में हमें पूरी 20 लैब बनानी है, तो हम थैंक चाहते हैं ज्यादा से ज्यादा हमें टीचर्स अगर इनपुट देंगे तो लैब हमारी बहुत ही बेहतर बन पाए. धन्यवाद सर. ओके, थैंक यू। और कोई क्वेरीज? यस मिस गुलशन, ओवर टू यू. ईमेल आईडी सर लिखा है हाँ, थैंक यू etu@, मैम। हाँ चैट बॉक्स में ईमेल आईडी दिया है अशोक सर. ईमेल आईडी है etu@cdec.in और विद्या, काश. हाँ, VIDYAKASHETU@gmail.com, vidyakashetu@gmail.com, और मैम ने लिंक भी दे रखा है इसमें, आप सब लोग देख लें चैट बॉक्स में एक बार. इसी के साथ मैम आपका फॉर्मल थैंक्स हम करना चाहते हैं आपका और आपकी कलीग जो जिन्होंने सेशन लिए, सॉरी मेरे नाम एकदम रिकॉल नहीं कर पा रही,
प्रियंका मैम, हाँ तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका सुमन मैम और प्रियंका मैम, आपने वर्चुअल लैब का ओरिएंटेशन दिया बहुत डिटेल्ड, सारी पार्टिसिपेंट्स ने बहुत ध्यान से सुना, और जियो जेब्रा का जो प्रियंका मैम ने हैंड्स ऑन कराया, तो आई होप कि सबको वो थोड़ा थोड़ा समझ में आया होगा, और जो हमारे साथ टीचर्स जुड़े हैं स्पेशली मुझे लगता है मैथमेटिक्स के टीचर्स भी होंगे जो मैथ पढ़ाते होंगे, तो उनके लिए ये वाला टूल स्पेशली बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगा। और जैसे कि हम कमेंट्स में देख रहे हैं सभी के बहुत ज्यादा अप्रिसिएशन आ रहा है इस सेशन को लेके, सब लोग कह रहे हैं कि बहुत ही सेशन वाज फुल ऑफ नॉलेज एंड इट वाज वेरी फ्रूटफुल सेशन, तो इट इज रियली दिस सेशन इज रियली वेरी फ्रूटफुल फॉर ऑल, तो थैंक्स टू यू मैम एंड थैंक्स टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स जो हमारे साथ अभी सुबह से जुड़े हुए हैं।